गर्म धूप के नीचे एक छोटे घास के मैदान में एक हलचल मचाती चींटियों की कॉलोनी थी जहां एंडी नामी एक छोटी चींटी रहती थी। दूसरी चींटियों के बरक्स एंडी छोटा था और इतना मजबूत नहीं था। दूसरी चींटियां अक्सर इसे छेड़ती थीं, कहती थीं, तुम बहुत छोटे हो कि बड़ा खाना ले जा सकते हो। मुश्किल काम हम पर छोड़ दो। लेकिन एंडी का दिल बहादुर था। इसे यकीन था कि साइज से कोई फर्क नहीं पड़ता और एक दिन इसने इसे साबित करने का फैसला किया। एक सुबह मलिका चींटी ने कॉलोनी को एक साथ बुलाया। मौसम सरमा जल्द ही आने वाला है और हमें ज्यादा से ज्यादा खाना जमा करने की जरूरत है। ये एक अहम काम है, उन्होंने कहा। दूसरी चींटियां जल्दी से बाहर निकलीं, सेब वापस लाने के लिए तैयार। एंडी अपनी काबिलियत जाहिर करने के लिए पुरज़्म उनका पीछा किया। जब वो घास के मैदान में घूम रहा था तो उसे एक सेब नजर आया जो उसने कभी उठाए हुए किसी भी चीज से कहीं ज्यादा बड़ा था। वो जानता था कि ये एक चैलेंज होगा, लेकिन एंडी बहादुर था। इसने सेब को पकड़ लिया और धकेलना और खींचना शुरू कर दिया। इसकी नन्ही टांगें पूरी ताकत से काम कर रही थीं। दूसरी चींटियां वहां से गुजरीं और हंसीं। एंडी, ये अब के लिए बहुत बड़ा है, छोड़ दो। लेकिन एंडी ने इनकार कर दिया। मैं ये कर सकता हूं, इसने सोचा। मुझे सिर्फ बहादुर बनना है और कोशिश करते रहना है। वो खींचता और खींचता इंच इंच कंकरियों और घास के ब्लेडों से लड़ता जो इसे दरख्तों की तरह लगता था। अगरचे सफ़र मुश्किल था, एंडी नहीं रुका। जब भी इसे थकावट महसूस होती, इसने एक गहरा सांस लिया और सोचा कि खाना घर लाने के बाद वो कितना फ़ख्र महसूस करेगा। घंटों की मेहनत के बाद एंडी बिलाखिर सेब लेकर कॉलोनी पहुंच गया। दूसरी चींटियां हैरानी से रुक गईं। एंडी, तुमने कर दिया, उन्होंने खुशी का इजहार किया। मलिका चींटी ने गर्मजोशी से मुस्कुराते हुए कहा, अपने बड़ी हिम्मत दिखाई एंडी। ये एक चींटी के साइज की अहमियत नहीं रखता, बल्कि इसके दिल का साइज अहमियत रखता है। इस दिन से आगे एंडी को एंडी दी बहादुर के नाम से जाना जाता था और तमाम चींटियों ने इसकी ताकत और अज़्म की तारीफ की। इसने कॉलोनी को सिखाया कि हिम्मत और इस्तिकामत के साथ उनमें से छोटा भी बड़ा काम कर सकता है। और यूं एंडी दी बहादुर चींटी एक हीरो बन गया, जिसने पूरी कॉलोनी को कभी हार ना मानने की तरगीब दी, चाहे कितना ही छोटा चैलेंज हो या कितना ही बड़ा बोझ।